રાજકોટ સેન્ટ્રલ જેલમાં જુદી જુદી ગુનાહિત ઇતિહાસ ધરાવતા બંદીવાન ભાઈઓ આગામી દિવસોમાં સારા માર્ગો પર ચાલે અને ફરી ગુનાહિત પ્રવૃત્તિ ન કરે તેવા પ્રયાસો જેલ વિભાગ દ્વારા કરવામાં આવ્યા છે ત્યારે રાજકોટ સેન્ટ્રલ જેલમાં આ વખતે ડૉક્ટર બાબાસાહેબ ઓપન યુનિવર્સિટીમાં નવ બંદીવાન ભાઈઓએ સી એફ એનની પરીક્ષા આપી હતી જે તમામ ભાઈઓ પાસ થતાં તેમને સર્ટિફિકેટ એનાયત કરવામાં આવ્યા જેમાંથી સાત ભાઈઓ હાલ જેલમાં સજા ભોગવી રહ્યા છે તે બે જેલ મુક્ત પણ થયા છે जेल के जितना भी सुविधाएँ उनका ये एजेंडा रहता है कि जितने भी बंदीबंद भाई और बहनें हैं उनका एक्चुअल में रिफॉर्मेशन हो सके इसके लिए यहाँ पे हम अलग अलग तरह के प्रोग्राम चलाते हैं जिसमें कि जो अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं वो जो कारपेंटिंग वगैरह करते हैं जो थोड़े स्किल जानते हैं उनके लिए हम डायमंड कटिंग जैसे जॉब प्रोवाइड जो करते हैं और जो थोड़े कलाकार होते हैं उनके लिए हम फैसिलिटीज़ देते हैं जैसे कि पेंटिंग कर लीजिए या फिर कोई और गाना गाना कर लीजिए और जिसको पढ़ाई का शौक है हम उसको पढ़ाई की भी पूरी ऑपरचुनिटी देते हैं तो इसी के मद्देनज़र सात इनमेट्स ऐसे हैं जिन्होंने बाबा साहेब ओपन यूनिवर्सिटी से सी एन एफ सर्टिफिकेट ये न्यूट्रिशन से रिलेटेड एक सर्टिफिकेट होता है जिसका कोर्स पूरा किया है और अलग अलग क्लासेस में इसका एग्ज़ाम क्लियर करके उन्होंने एक ऐसा एग्ज़ाम्पल सेट किया है जो दूसरे बंदी भाइयों और बहनों के लिए मोटिवेशन का काम करेगा ताकि जब ये लोग बाहर जाएं तो इनके पास किसी भी तरह का एक कहते डिग्री हो और उनको बाहर जाके अच्छा काम मिल सके ताकि वो क्राइम की दुनिया से बाहर हो